नमस्ते सभी को और स्वागत है। आज मेरे पास याब्रा एलीट 7 प्रो हेडफोन्स हैं और मैं आपको दिखाने जा रहा हूं कि अपने iOS डिवाइस पर एप्लीकेशन कैसे डाउनलोड करें। सबसे पहले हमें ऐप स्टोर में जाना है और ऐप स्टोर में हमें सर्च टैब में जाना है। सर्च में हमें याब्रा साउंड प्लस के लिए सर्च करना है और ये दूसरा है याब्रा साउंड प्लस। यहाँ हमें इस बादल के आइकन या गेट पर क्लिक करना है। अब अपना ऐप इंस्टॉल करेंगे। और इतना ही। उम्मीद है कि यह आपकी मदद करेगा। अलविदा।